हेलो अस्सलाम वालेकुम भाई जान, सुनाओ की हाल है। अज भाई जान अभी तुहाडे लई लैके आए हैं 3610 जैनुअन रंग च 3610। बंपर लगा बहुत खूबसूरत, ठीक है जी। देख सकते हो अगले टायर बिल्कुल नवे ने, पिछले टायर है ने 13-14 ने, ठीक है। जैनुअन ट्रैक्टर है बिल्कुल, रंग रूप देख सकते हो तुसी हर लिहाज नाल, ठीक है। सैल्फ स्टार्ट है, इंजन नवा होए दा 10 ते क्रैंक होएगी वलैती, क्योंकि इंजन तो टाइट है ट्रैक्टर। पीछे सीट लगी है, ठीक है। एक्सल चेक कर लो वलैती ने, ठीक है। पीछे हुक लगी जे, ठीक हो गया, अपने रंग दे विच है, ठीक है। सिर्फ रिम हो सकते हैं कि टचिंग मैचिंग होए दे ने, बाकी एक्सल दोने वलैती ने, ठीक है। 84 मॉडल जे है, ठीक है। नंबर लगे दा इनू ते भाई जान यह मिलेगा तुहानू 8.5 लाख का, ठीक है। 8.5 लाख मालक डिमांड करते हैं, बाकी कमो पेशी मौके पर होएगी, ठीक है। यह खड़ा सरगोधे एरिए च, अगर किसी भरा नू चाहिदा होए तो लै सकता है, ठीक है। नंबर स्क्रीन ते शो हो रहा है, तो राबता करो और साढ़े चैनल में सबसक्राइब करो।